आज हम सीखेंगे कि किस तरीके से टर्रेट का जो है आपका जो डिस्क है उसका अलाइनमेंट आपका होगा। आइए, ये है आपका मैग्नेटिक स्टैंड और ये है आपका पप्पी डायल, और इसको जो है साफ करके हम यहाँ पे इस बेस पे इसको लगाने वाले हैं इस तरीके से। दोस्तों, इसको हमने डायल को यहाँ पे किया 0, पहले दिया हमने यहाँ पे प्रेशर, पहले प्रेशर क्रिएट किया और फिर डायल से हमने इसको किया 0। अब 0 होने के बाद एक्स एक्सिस को हम चलाएंगे और चेक करेंगे कितना वेरिएशन है। हमने अभी डायल से चेक किया और जो वेरिएशन था वो था आपका 20 से 30 माइक्रोन का, जो बिल्कुल भी ज्यादा नहीं है क्योंकि सरफेस भी आपकी काफी रफ थी।